नवापूर तालुक्यातील सर्वप्रथम मराठी युट्यूब न्यूज चॅनल नवापूर लाईव्ह न्यूज एनएलएन आपल्या हक्काचे व विश्वासाचे व्यासपीठ नवापूर नगर परिषद हद्दीतील इस्लामपुरा प्रभाकर कॉलनी नगर नवी दिल्ली या परिसरातील नागरिकांनी हायवे राष्ट्रीय महामार्ग आणि स्थानिक प्रशासनाकडे बोगद्यासाठी मागणी लावून धरली आहे बोगद्यासाठी स्थानिक नागरिक आणि माजी नगरसेवकांनी वेळोवेळी प्रशासनाकडे विनंती केली आहे परंतु प्रशासनाने अगोदरच दोन बोगदे असल्याचे सांगून येथे बोगदा सांगून आपल्या महामार्गाचे काम सुरूच ठेवल्याने स्थानिक नागरिकांनी पुन्हा आंदोलनाचा इशारा दिला होता प्रशासनाने सदर दिलेल्या आंदोलनाचा इशारा देऊनही दखल न घेतल्याने दिनांक सात फेब्रुवारी रोजी शांतीपूर्वक आंदोलनासाठी नागरिक राष्ट्रीय महामार्गावर जमा झाले होते यावेळी नवापूर पोलीस ठाण्याचे पोलीस निरीक्षक शिवाजी बुधवंत यांनी आंदोलनस्थळी भेट दिली त्यावेळेस त्यांनी आंदोलनकर्ते यांना समजाविण्याचा प्रयत्न केला परंतु आंदोलनकर्ते यांना समजाविण्याचा प्रयत्न केल्यावरही आंदोलनकर्ते आंदोलनावर ठाम असल्याचे बघून त्यांनी संतप्त होत कारवाईचा इशारा दे, दिला होता करेंगे ना દુરા બાબરી બાત નહીં બોલો સાહેબેલો પ્રશાસન કો

निरीक्षक बुधवंत यांनी स्थानिक प्रशासन तहसीलदार यांना संपर्क केला असता ते बाहेरगावी असल्याचे म्हटले होते बराच वेळ आंदोलनकर्ते महामार्गावर ठाण मांडून बसले होते परंतु महामार्ग प्रशासन किंवा स्थानिक प्रशासनाकडून देखील दखल घेतली गेली नव्हती पोलीस निरीक्षक बुधवंत आणि तहसीलदार प्रतिनिधी यांनी आंदोलनकर्त्यांची समजूत घालत आंदोलन स्थगित केले असून एक निवेदन देऊन आमच्या भावना प्रशासनापर्यंत पोहोचविण्याची मागणी या ठिकाणी करण्यात आली आहे जो रास्ते की समस्या है इसकी मुसीबत की वजह से हम सब यहाँ इकट्ठा हुए छोटे छोटे बच्चे स्कूल है मदरसे अभी हमारी गली में जो महत्व हुई है वो रोड की समस्या की वजह से हुई है कि आज रास्ता हमारे लिए वो बच्चा पेट में लेके इसकी मुट्ठी मुश्किलें होती ये तकलीफ है इसलिए हम आज यहाँ जमा हुए हमको शौक नहीं है कि हम धूप में आज मेरे बच्चे को देती ये मुसीबत की वजह से हम रुके हुए अंजाम जो तकलीफ है हमारी वो समस्या हल समझता हमको कोई तो यहाँ पर जितने भी लोग है सब गरीब परिस्थिति के लोग हैं उनके बच्चे पाँच साल के छह साल के सात साल से लेकर पंद्रह साल तक के बच्चे स्कूल मदरसा जाते हैं उनको जाने के लिए बिल्कुल भी रास्ता नहीं अब गरीब लोग सुबह काम धंधे पे निकल जाते हैं तो बच्चों को स्कूल मदरसे के अंदर कौन पहुँचाएगा ये जिम्मेदारी कौन लेगा प्रशासन लेगा ये जिम्मेदारी अगर रास्ते में कुछ हो गया बच्चों के लिए तो प्रशासन ये जिम्मेदारी लेगा और हमारा जो आंदोलन है शांत आंदोलन है हमको सिर्फ रस्ते से मतलब है हमको यहाँ से ले जाने जाने और आने के लिए रास्ता चाहिए और अगर आगे आगे नहीं होता है तो हम हमारे हिसाब से रास्ता मांगेंगे क्या इसमें सबको तकलीफ है इसमें एक आदमी को या दो आदमी को नहीं है अभी एक जवान लड़की मर गए रास्ते की वजह से क्योंकि रास्ता नहीं होने की वजह से तीन किलोमीटर राउंड मारना पड़ा उसको ट्रैफिक जाम थी उसके रास्ते सावरठ जाते जाते लड़की का इंतकाल हो गया है? तो इस, इसी तरह से मौत होती है मौत मैयत होती है निकालने के लिए चार किलोमीटर से रिटर्न घूमना पड़ेगा है एक एक सिर्फ एक समाज का आदमी नहीं है हम सब समाज के लोग हैं हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सब है। सबको प्रॉब्लम है मैयत का प्रॉब्लम है स्कूल का प्रॉब्लम है दवा खाने का प्रॉब्लम है बाजार जाने का प्रॉब्लम है हर चीज का प्रॉब्लम है तो प्रशासन अगर ये नहीं सोल्व करेगा तो कौन करने वाला है और यहाँ पर हम लोगों को जब हम आंदोलन कर रहे हैं शांतता आंदोलन हमको ऊपर से पुलिस प्रशासन लोगों ने सामने से आके हम लोगों के ऊपर दबाव डाल रहे हैं लेकिन हम लोग जब तक हमको रास्ता नहीं मिलेगा हम लोग यहाँ से हटने वाले नहीं है वो व्यासपीठ